बैक से लुक देख लिया आपने, बैक से पूरी लुक दिखा रही है एक बार। ये देखो बैक से ये पूरी लुक है, ठीक है इसकी। ये VGI वगैरह ये सारे पोर्ट हैं, ये सब कुछ। और अब देखो फ्रंट लुक, क्योंकि मैंने इसके अंदर क्या कहते हैं इंक्लूडेड करा है। भाई सबसे पहले से चालू करो। पहले गाइस PC सेटअप कर लिया है, ये चेक करो एक बार। ये देखो ये यहाँ पे इसलिए ये देखो 4K तक सपोर्ट करता, 4K अनबॉक्स कर रहे हैं। अरे नहीं वाइट ही है, ये देखो गाइस वाइट फ्रंट लुक। लो गाइस अनबॉक्स कर लिया। लो देखो कितना आय हाय चाबा खींचता है अंदर और यहाँ से बाहर फेंकता है। ये चाबा पे चालू कर दो लाइट। पापा जी अपना क्या कहते हैं हेलमेट भूल गए सूरज भैया की दुकान पे, तो चलो हेलमेट लेकर आता हूँ मैं अभी जल्दी। तो ये सारी चीज़ें मैं लेके खड़ा हुआ हूँ और मैंने कचौड़ी खाई है अभी। पापा जी वो लेने गए हैं सोडा। ये देखो ये है मेरा मॉनिटर, ज़ेब्रॉनिक्स का है। और ये तो मुझे गिफ्ट में मिला है, भैया ने दिया, सूरज भैया ने। थैंक यू सूरज भैया गिफ्ट देने के लिए। और गाइस बस अब चलते हैं घर पे चल के मिलते हैं आपसे। फिर मैं बताऊंगा आपको कि कौन से मैंने इसके अंदर स्पेसिफिक डलवाए हैं। देखो मैं अभी आपको बता दूं तो ये व्लॉग अगर ज़्यादा लंबा होएगा तो मैं इसका सेकंड पार्ट निकाल दूंगा, ठीक है गाइस। ओके गाइस, तो गाइस यहाँ पे रुके हैं थोड़ा रेस्ट करने के लिए। पापा जी और मैं, वो रखा अपना सामान, वो देखो। और ये खड़ी अपनी बाइक। पता है मैं आपको एक बात बताऊं कि मैं यहीं पे ही रहता था। आज से कम से कम 7 साल हो गए। 7 साल पहले मैं यहीं रहता था और भाई 7 साल के बाद आया हूँ मैं ऐसी जगह पे। पापा मना कर रहे हैं, नहीं मैं आपको दिखा के आता कि मैं कौन से घर में रहता था उस समय। वहाँ पे भाई अच्छी सी कोठी बनी, मतलब वो बन गई है, क्या बोल सकते हैं उसे, कोठी टाइप ही बोल लो यार। कोठी सी बन गई बहुत तगड़ी, एक नंबर। बस ऐसे ही है यार। और पापा जी चला जाऊँ मैं? हाँ। अरे नहीं 47 में वो देख के एकदम हैं, एकदम संट हो जाएंगे तुम। मैं बाहर से ही आ जाऊँ, वो दूसरी वाली गली से ही आ जाऊँगा ना। हैं मना कर रहे हैं गाइस पापा। चलो घर चल के मिलते हैं आपसे। ये पिए रहा पार्क एक, ये रहा 48 का ये सेक्टर 48 है, ये सेक्टर 47 है। ये टंकी, ये रही टंकी। और वो शायद से पता नहीं कुछ होएगा यार, मैं तो भूल गया था ज़्यादा चीज़ें। हो रहा है स्कूल। चलो गैस घर चल के मिलते हैं आपसे। पहले गैस घर पहुंच चुके हैं, थके हारे बंदे उल्लू बन के आ गए। ये लो पापा जी अनबॉक्स कर रहे हैं। अरे नहीं नाखून कहाँ है? नाखून कहाँ, इससे करो ना, ऐसे करके लो। अब खोल लो और निकालो। पापा जी अनबॉक्स कर रहे हैं इससे। पापा वाइट कलर का है, देखो एक बार कहीं धोखा ना कर दिया हो। ब्लैक कलर का दे दिया होगा तो। ये ब्लैक कलर में मुझे पसंद नहीं है ना ब्लैक कलर। क्या गिरा पापा जी? लगाने वाला कितने क्या है? हैं? हाँ यही है सेम ये। अरे पापा कितना सुंदर है, देखो तो। हाँ मिटाओ, मुझको खोलने दो। चलिए रुक जा। मैं खोलूंगा, मेरे को नहीं। हाँ खोल। अनबॉक्सिंग कर रहे हैं इस। चलो उसमें रखो। उसमें क्या है? इसके अंदर ही तो असली चीज़ है, ये तो बस ऐसे ही है। ये रहा इसका एडेप्टर। चार्जर? एडेप्टर भैया एडेप्टर। ये ऑक्स केबल है। पीसी नहीं आ? वाइट ही है, ये देखो गाइस वाइट। पापा ये आराम से। कितनी अच्छी लग रही है। ये देखो गाइस चेक करो एक बार। टीवी जैसी लग रही है। तभी 70,000 देखो कितनी अच्छी लग पापा बेजल लेस है बिल्कुल भी, है ना? ये देखो है प्योर पिक्सल। गाइस ज़ेब्रॉनिक्स का ये। आप इसके प्राइस एक बार खुद कमेंट करके बताना कि प्राइस कितने होंगे इसके। पापा जी टीवी आ गई टीवी। पापा और मैंने मॉनिटर देखे हैं कि ये डायरेक्ट लगाया और
और क्या कहते हैं स्टार्ट। ये एडाप्टर नहीं आता उनके साथ, ये वाला जो मॉनिटर होते हैं। और इसमें क्या है? ये क्या भी है सर? हैं ये VGA केबल है, VGA to VGA, लेकिन इसका कोई काम नहीं है। HDMI केबल दी है ना उसने, कहाँ गई वो? सचिन बाहर रखी है, लेके आना HDMI केबल। अरे ये नहीं, वो रैपर में रखी है एक पिन्नी में, जाओ। तो इसका वो कहाँ है? वो रखे ना। क्या कवर क्यों असेंबल नहीं कर रहे? ऐसे में कर दें। असेंबल करो इसे, असेंबल करो। रुको रुको सेकंड। हाँ ये HDMI केबल है ये रही गाइस, चेक करो एक बार। तंदूरी को हमने डांटो तो वहाँ तुम ढोल गई। ले ये दिखाइए बेटा। पापा जी स्पीकर है? नहीं है, स्पीकर नहीं है। होंगे नहीं है, स्पीकर नहीं है। फिर कैसे पता चलेगा कि क्या हो रहा है? ये पहले नट तो निकालो इसका। अरे ये तो पता है। हाँ इसका वो कहाँ है? अरे मैनुअल यहीं तो रखी थी। ये रही मैनुअल, इसकी मैनुअल पढ़ने का। पहले गाइस इसे असेंबल कर लें, उसके बाद मिलते हैं आपसे। सो गाइस इसे अब अनबॉक्स करने के लिए जा रहे हैं। सचिन चाकू लीजिए भाई, इसमें पता नहीं कैसा बांधा है। चाकू से खुलेगा। रुको एक सेकंड आ जाइए। ये देखो गाइस, तब तक पापा जी उसे अनबॉक्स कर रहे हैं, मैं आपको दिखा दूं। ये कीबोर्ड हमें मिला गिफ्ट में। वो क्या कहते हैं, हाँ गिफ्ट ही करा उसने। ये देखो। खुशी देखो फूले नहीं समा रही है। लेकिन ये फिसल क्यों रहा है? चलो कोई बात नहीं, फिसल रहा है, कोई दिक्कत नहीं है। वायर भी बहुत छोटा है इसके अंदर। हरकत पहली कर लो तुम। हरकत पहले कर लो। टाइपिंग हो जाएगी तो इतनी तेज करनी पड़ेगी। अच्छी क्वालिटी है सर। हाँ कोई दिक्कत नहीं, देखो ना। नम कैप स्क्रॉल। अब पापा के साथ वो वाला करवा दे। चाकू आ चुका है। चाकू आ चुका है। अब इसे अनबॉक्स करते हैं, आपको दिखाते हैं कि मैंने कैबिनेट कौन सा लिया है। सचिन हरकत मत कर। बहुत बड़ा अंतर होगा इसके अंदर, बहुत बड़ा अंतर होगा इसके अंदर। इसके अंदर लैपटॉप के अंदर बहुत बड़ा अंतर होगा। जल्दी करो अनबॉक्स। ये देखो मजा काट दो ना। तो लोवर तो पहन ले भाई, ऐसे बैठा हुआ है। कोई दिक्कत नहीं। का सूट हो रहा होगा। इसमें बॉक्स में क्या है? मजा आ रहा है। क्या में इसमें तो मेन असली चीज है, तुम्हारा फोन इसी के अंदर तो है। इसमें वो चीज है। इसे नंगो बैठो, ये सम्मान कराना। चलो आप जी जल्दी निकालते हैं। ऐसे रुक जाओ, ऐसे नहीं निकलेगा ये। बेटा पलटोगी? हाँ ऐसे पलटोगे और फिर ऐसे करके। एक सेकंड, ये टकरा, ये टकरा। व्हाइट कलर का है ना? आराम से निकालो। व्हाइट कलर का है। CPU है ना? CPU है ये, वो है। हाँ CPU। सीधा है ऊपर। PC है PC। ये पेनी के अंदर पकड़ने होगा इसमें। नहीं पकड़ने कुछ नहीं है। ये क्या है? वो मत सर हटा भाई अपना। PC है। लो आप निकालो। ये देखो भैया PC है ना? मम्मी बोल रही पन्नी के अंदर रहने देना इसे, गाना मौके हो बोलेगा। वो नहीं गंदा हो जाएगा ना। वाह यार कितना वो अच्छा तो लग रहा है। हट जाता, ये मैग्नेट लगी है। अच्छा मुझे लगा ये डबल टेप है। मैग्नेट है, मोड़ो इसको, उल्टा करो। है देखा उल्टा तो ये क्या है? मैग्नेट। ये देखो गाइस, अब इसे बैक से लुक देख लिया आपने, बैक से पूरी लुक दिखा रही है एक बार। ये देखो बैक से ये पूरी लुक है, ठीक है इसकी। ये VGA वगैरह ये सारे पोर्ट हैं, ये सब कुछ। और अब देखो फ्रंट लुक। ओए ये चल आगे का कितना अच्छा लग रहा है। पापा जी आप करो इसे। अरे नहीं अभी ऑन नहीं होएगा, आप पन्नी हटाओ। कितना अच्छा लग रहा है। इसकी पन्नी हटाओ, आप हटाओ। रिया शूट कर लो। गाइस अनबॉक्स कर लिया, लो देखो कितना। आय हाय आय हाय आय हाय।
नाच रहा है नाच। अरे पापा जी हैं? पिन्नी चिपकी रंद्री सब। लो हटा दिया तो फिर हटाती नहीं, चलो कोई बात नहीं, वो तो हो जाएगा, वो तो उनका लटाई नहीं पापा। यहाँ से भी ये देखो गाइस अंदर का। पंखा। और अब मैं रिया इधर दिखा। अब मैं आपको बताऊं कि मैंने इसके अंदर क्या क्या कहते हैं इंक्लूडेड करा है। पापा जी सबसे पहले से चालू करो। हाँ इसका ये तो नहीं है सचिन, वो उठा, वो उठा वो। ये हाँ ये वो नहीं कुछ लगेगा, नहीं, कुछ नहीं लगेगा, तब भी चलता रहेगा, कोई दिक्कत नहीं है। जैसे कुछ तो लगेगा। अरे कुछ भी नहीं लगेगा पापा, ऑन तो करो एक बार, RGB लाइट तो जलाओ, उसके बाद ये तो बताओ कि मैंने क्या क्या लगवाया इसके अंदर। इसमें ये लाइट कैसे करें? लाइट छोटा पड़ जाएगा पापा जी। लाइट आ रही है? बिना लाइट के चलेगा नहीं। यहाँ लगाओ। हाँ उल्टा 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 उल्टा। पिन्नी में हटा दूं? रिया रुक जिससे हाँ ऐसा ही लगेगा। हाँ लगाओ अंदर। चालू है नहीं? चालू तो कर दो। और लग गया, ऐसे ही लगेगा। चालू लग गया। रिया क्या कर रही है बहन? तो गाइस अब चालू करने जा रहे हैं, ये चेक करो। वो पापा ही देखो कितना लोड पड़ा, एकदम चट दी से बोला। अब देखना, ये देखो, ये एक बार चेक करो। मुझे दिखाओ ना, मैं दिखाऊंगा। हाँ ये ले दिखा। लाइट ऑफ करो, हैं? लाइट ऑफ करो। लाइट ऑफ करो अब एक बार, सारी की सारी। इसकी भी ऑफ कर दे। ये चेक करो गाइस, इसमें ARGB इफेक्ट हुई है। ओ ये वाला सबसे अच्छा लगता है मुझे, अपने आप कलर चेंज करता है, कोई दिक्कत नहीं है। बट मुझे कलरफुल वाला ज्यादा अच्छा लगा। चेक करो गाइस कैसा लग रहा, कमेंट करके जरूर बताना। कलर चेंज हो रहा है। सर हटा भाई अपना सर। हवा आ रही है, हवा आ नहीं रही, पंखा चल रहा है। हवा क्यों नहीं आ रही? निकल रही है ना, एयर फ्लो है, यहाँ से हवा खींचता है अंदर और यहाँ से बाहर फेंकता है। ये चापा पे चालू कर दो लाइट। कितना प्यारा लग रहा अम्मी दोनों कर दो चालू, क्यों कंजूसी कर रही है? है। अपना भी चक्कर था। अब सही है। तो गाइस क्या कहते हैं, इसे सेटअप कर लें, फिर आपसे मिलते हैं जल्दी। सेटअप करने के बाद मैं आपको बताऊंगा कि मैंने इसके अंदर कौन कौन से स्पेक्स डलवाए हैं। चलो गाइस फाइनली गाइस PC सेटअप कर लिया है, ये चेक करो एक बार। ये देखो, ये यहाँ पे इसलिए लाना पड़ा क्योंकि इसमें वाईफाई है नहीं, लैन केबल के थ्रू। ये देखो लैन केबल के थ्रू मैंने ये चला रखा है, वो देखो लग रही है लैन केबल, ये लग रही। ये देखो भाई की वीडियो चल रही है, ये देखो। अब मैं अभी तो नहीं, आप देखना आगे, मैं बताऊंगा मैं आपको कि इसमें अभी बता दूं मैं कौन कौन से स्पेक्स डलवाए हैं। और ये देखो बहुत अच्छा चल रहा है, ये 4K तक सपोर्ट करता है। ये देखो पीस, ये देखो दिखाता हूँ मैं। ये देखो 4K तक सपोर्ट करता है, 4K। फुल HD तो एक बार को अलग है, HD फिर 4K। ये देखो। सब्सक्राइब कर दो। तो गाइज यही मेरे साथ होना चाहिए, जिसने चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा वो सब्सक्राइब कर देना चैनल। इसके बड़ी जल्दी हो जाते हैं। इसका इंट्रो अच्छा लगता है मुझे। इसका हाँ मतलब भाई का। सो गाइज मैं आपको बताता हूँ कि मैंने क्या क्या डलवाया है इसके अंदर। ये देखो मेरे पास पापा जी बिल रखा है, बिल ही दिखा देना, उस पर नंबर वगैरह वो हाइड करके बिल ही दिखा देंगे पूरा, है ना, क्या बताएं बार बार, है ना। तो गाइस मैं अभी आपको बिल दिखाता हूँ, उसके बाद आप सुनते हो। एक बार ये चेक करो एक बार, सही है यार, RGB इफेक्ट वगैरह बिल्कुल बढ़िया। ये देखो पीछे भी एक फ़ैन लगा हुआ RGB का है। सब लोगों को सपोर्ट कीजिए। सब लोग गाइस सपोर्ट करो, पापा जी बोल रहे हैं, लाइक करो, शेयर करो, कमेंट करो। सब लोग भाइयों सपोर्ट कर दो बच्चे को, बिल्कुल महंगी चीज़ नहीं है। बस क्या है, एक बार आप सब लोगों का साथ मिल जाए तो ये तो बहुत छोटी मोटी चीज़ें हैं। सब लोग साथ दो, लाइक करो, शेयर करो, कमेंट करो। बाय बाय बाय।
वो ये पीसी वगैरह सेटअप कर दिया है और तुम्हारे भाई ने लगा दिया है, ये देखो GTA 5 इंस्टॉलिंग पे। थोड़ा सा क्रैक वर्जन कर रहा है, अभी फ़र्क नहीं पड़ता मेरा उससे। ये देखो, ये तो खाना खा रहा है। मैं गाइस आप सपोर्ट करना, मैं एक और चैनल बनाऊंगा, मैंने रिवील कर दिया मैंने आपको, मैं एक और चैनल बनाऊंगा। वो चैनल की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगी, कल की वीडियो की डिस्क्रिप्शन मिल जाएगी, तो आप वो ज़रूर देखना। और मैं इस व्लॉग को एंड करता हूँ, क्योंकि बाकी सब ये जो सारी चीज़ें हैं ना वो आपको नेक्स्ट पार्ट में देखने को मिलेंगी, यानी नेक्स्ट व्लॉग में, यानी कल के व्लॉग में। तो आज के व्लॉग में बस इतना ही। मैं आशा करता हूँ कि आपको व्लॉग पसंद आया तो लाइक शेयर कमेंट जरूर करना, चैनल तो सब्सक्राइब जरूर कर देना। मिलते हैं ऐसे किसी नई और मस्ती वीडियो में, तब तक राम राम से भाई को मिलते हैं कल।